रोम रोम भाइयों, ये शाम का दिलकश मंजर, ये साहिल और समंदर, कहते हैं आप न जाए, हम पर ये करम फरमाए। ये शाम का दिलकश मंजर, ये साहिल और समंदर, लेकिन ये साला कर क्या रहे हैं यहाँ कहते हैं आप न जाए, हम पर ये करम फरमाए। सुनिए तो कहती है बल खाती लहरें, अरे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? कुछ देर तो ठहरे,